के कानों तक आवाज गूंज रहा है। राकेश डीजे साउंड यह बैजनाथपुर धाम से पधारे हुए हैं। किसी भी शुभ अवसर पर आप लोग एक बार अवसर दीजिए। देखिए हर साल की भांति इस समय दम गनगना आवाज चारों तरफ गूंज रहा। भक्तों, कभी भी कोई शुभ अवसर हो, कथा प्रवचन कराना हो, लीला बिहारी का और काम कराना हो, छठ प्रोग्राम कराना हो, कथा सुनना हो, कीर्तन सुनना हो, तो एक बार इनका डीजे का आप लाभ लेने का कष्ट करें भक्तों। और आदर्श रामलीला मंडल ग्राम सभा मिथिला धाम सीतामढ़ी से लीला मंडल अयोध्या धाम से पधारा हुए है नारायण। ज्यादा जनसंख्या में आप लोग आइए, जग की शोभा बढ़ाइए, लीला बिहारी भगवान का दर्शन करिए, दान पुण्य करिए, पुण्य के भागी बनिए नारायण। क्योंकि लिखा गया है नारायण, दान दिहले से धन ना हो राला, लिखल बा रामायण में, दान दिहले से मुक्ति बन जाला, लिखल बा रामायण में। दान पुण्य करने से हमेशा आप अग्रसर आगे बढ़ेंगे। किसी भी प्रकार का कष्ट का बाधा होगा वो हमारे भगवान शंकर जी हरने वाले हर लेंगे। इसी नाते उनका नाम पड़ा है हर हर महादेव। इसी से आपने वाणी विश्राम। जय जय श्री सीताराम। अभी तक जितना भी कार्यक्रम जब से मैं आया हुआ है, टोटल कार्यक्रम यूट्यूब चैनल हमारा है चंचल बाबा गोरखपुर। चैनल सब्सक्राइब करिए, कमेंट बॉक्स में जय माता लिखना मत भूलिएगा। जय माता दी। चंचल सभी भक्तों को हार्दिक स्वागत करते रहेंगे। जय माता दी।